तो गाइज़ ये मेरा दूसरा घर है, यहाँ पे पशु बनते हैं और यहाँ के कबाड़ में से मैंने उठाया ये डब्बा, बट याद आया कि मिट्टी भी चाहिए तो मिट्टी लेने के लिए भी गई तो यहाँ पे काफ़ी सारा ढेर लगा था। गोबर भी चाहिए था तो गोबर भी मैंने यहाँ से लिया और फिर ये है बरोसी, इसमें दूध कढ़ाते हैं। सो मिट्टी के मैंने छोटे छोटे पीस किए, मतलब उसको फोड़ी ईंट की हेल्प से और इसमें गोबर वगैरह डाल दिया और ये मिट्टी भी मैंने इसमें डाल दी और बस फिर मैं इसको घर ले आए। घर लाने के बाद मैंने इसको चाकू की हेल्प से कट किया। ये ठीक से तो कट नहीं हो पाया तो इसको थोड़ा क्लियर करने के लिए मैंने इसको कैंची से काट दिया। कैंची से काटने के बाद मैंने इसको इसी में इस तरह से कुछ एडजस्ट कर दिया और इसकी पोली वगैरह भी हटा दी है। हटाने के बाद मैंने इसमें पानी वगैरह डाला तो नीचे से में थोड़े छेद थे तो पानी निकल रहा था। फिर ये कुछ फ्लावर थे सूख गए थे तो मैंने इनको इसके अंदर दबाया, देखते हैं निकलते हैं कि नहीं निकलते। इस पर हम पेंट करेंगे बट नेक्स्ट ब्लॉग में, तो तब तक के लिए बाय बाय।